होली की शुभकामनाएं। मस्ती के मूड में आ जाना और इसका माइक लाल इसका इको बिल्कुल बंद कर देना, इको जीरो कर देना एकदम। मेरा एक दोस्त सलीम जो गीत गजल गाता है, अच्छा, उसने इको बंद करवा दिया। मैंने कहा यार इको बंद क्यों करवाया? बोले इको में 3-3 आवाज आती है। मैंने कहा कैसे? जैसे हेलो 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 सुनील सुनील सुनील। तो मैंने कहा इसमें तुझे क्या तकलीफ? बोले गलती से मुंह से तलाक निकल गया तो? कोरोना के अभी बताया डॉक्टर साहब ने, बहुत अच्छे बताया ना आपने, कुमार भाई साहब ने बताया अभी कोरोना की टेंशन नहीं पालनी है। और ये आप देख रहे हो मोबाइल की रिंगटोन, खांसी आ रही नहीं? कोरोना कुछ नहीं है, छोटी सी खांसी है। सीखो भाई साहब से, बड़ी से बड़ी खांसी निपटा दी। राष्ट्रीय खांसी तक को निपटा दी भाई साहब ने। काय की टेंशन कोरोना की? मस्ती के मूड में आ जाना, बिल्कुल आनंद लेने। और ये पाकिस्तान की भी टेंशन नहीं पालनी अपने। ये नवरात्रि ना, ये माता बहने बैठी अपन नवरात्रि पे गरबा नाचते कि नहीं? और गरबा में क्या आता है वो गुजराती? पावली लेन हूं तो पावागढ़ गई थी, पावागढ़ वाली मैंने दर्शन दे, नहीं तो मारी पावली पाछी दे। जो गुजराती माताजी से पावली वापिस मांग ले, जो गुजराती माताजी तक से, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जो गुजराती माताजी तक से पावली नहीं छोड़ रहा, उस गुजराती से कश्मीर मांग रहे हैं लोग। क्या बात है, वाह। तना बिल्कुल नहीं बांधनी, मस्त रहना, आनंद लेना। और मैं आपको कोई लंबी चौड़ी कविता नहीं सुनाऊंगा। पिछली बार सुनाई थी, आयोजकों ने पेमेंट काट दिया मेरा नहीं, इन सब कवियों का। इन्होंने सब मुझे पकड़ के कहा बेटा आज कविता नहीं सुनाएगा। और मैं यूं भी नहीं कहूंगा कि दोनों हाथ खड़े करके ताली बजाओ, नहीं बजानी। यहां से फट जा तो कौन रिस्क ले? उत्तर प्रदेश से आई हमारी बेटी आदरणीय छोटी बहन मां शारदे की वंदना की। इन्होंने मां शारदे को कहा कि मां शारदे तुझे बेटी बुला रही है। मैं पंडित आदमी श्रीनाथ जी द्वारकाधीश की नगरी से आया हूं। इन सब बड़े लोगों के बीच में आदरणीय भाई साहब को उपकार था। मैं चाहता हूं कि हम सबसे पहले शादी ब्याह में भी गणेश जी बिठा देंगे, नहीं है विनायक बिठाना चाहता हूं, गणेश जी की वंदना करना चाहता हूं। और पूरा मेवाड़, ये पूरा शाहपुरा नहीं, पूरा मेवाड़ बैठा है मेरे सामने। और पूरा मेवाड़ इस वंदना में मेरा साथ देना। वंदना शुरू करता हूं। ऐसे करना पड़ता है, सुर मिलाने पड़ते हैं ऐसे। बोल गणेश जी महाराज की। अपनी वंदना खत्म। इससे ज्यादा वंदना अपनों को आती भी नहीं है। अपन तो मेवाड़ी लोग हैं यार। अच्छा मेवाड़ी में बोलो थोड़ी बहुत, समझ में आ जाएगी मेवाड़ी? आएगी क्यों नहीं? आप कौन से लंदन से आ रहे हो? हाँ पूरे मस्ती में। अच्छा अपन इंटेलिजेंट है मेवाड़ी लोग। पापा ने कहा बेटा दुकान लगानी, आगे पीछे धंधा करना, बाजार जा सामान खरीद के ला। मैं गया, मैंने कहा दुकानदार से, मैंने कहा भाई साहब गेहूं है कहीं? बोले है। मैंने कहा 5 किलो दो। बोले जोला। मैंने कहा ये रहा। भाई ने 5 किलो डाल दिया। मैंने कहा चावल? बोले है। मैंने कहा 5 किलो। बोले थैला। मैंने कहा इसी में डाल दे, पिताजी इंटेलिजेंट है, अलग अलग कर लेंगे बेटे बेटे। मैंने कहा बाजरा? बोले है 5 किलो। बोले थैला? अरे मैंने कहा थैले समझ भी नहीं आ रही भाई, इसी में डाल। तीनों सामान एक ही थैले में लेके जाने लगा। दुकानदार बोला ए भैया पैसे? मैंने कहा पैसा 1 तारीख को। बोले उधार में धंधा नहीं करता। मैंने नहीं करता है तो तेरा माल। इंटेलिजेंट लोग है कि नहीं अपन? सही कह रहा हूं। पिताजी ने बचपन में समझा दिया था बेटा खाने पीने का पूरा ध्यान रखना पंडित। पहली बार खाए तो ऐसे खाना जैसे दूसरी बार कभी मिलेगा नहीं, और दूसरी बार खाए तो ऐसे खाना जैसे पहले कभी देखा ही नहीं हो। मेरे यहां तो भिखारी तक आने से डरते हैं भाई साहब। सही कह रहा हूं, भिखारी तक आने से डरते हैं। दिन में 12 बजे भिखारी आ गया पास वाले बंगले में और चिल्लाना शुरू किया, ओ बहन जी, ओ बहन जी। अच्छा वो भिखारी का परफॉर्मेंस में ढंग से कर नहीं पा रहा हूं, कभी काम नहीं पड़ा ना ऐसा मेरे। बहन जी ने खिड़की खोली, हाँ बोल कही है? बोला थोड़ी सब्जी है कही। बहन जी ने कहा तेरे पास रोटियां है क्या?
बोले हाँ वो तो है तो सही, घी लग रहा है क्या? बोले नहीं तो ला दे घी चौपड़ के लाऊं। और रोटियां का बंडल ले गई, गेट बंद। 1 घंटे तक वापस बाहर ही नहीं आई। दूसरा भिखारी आया, बोले यहां क्यों खड़ा है, तेरी रोटियां ले गई क्या? बोले तुझे कैसे मालूम? बोले 2 घंटे पहले मेरी सब्जी ले गई थी घर करने। बहुत अच्छे। नहीं पालनी तनाव, स्कूल भी गर्मी की छुट्टियों में गया हूं। और मैंने 8वीं क्लास में साइंस बायोलॉजी में बीकॉम कर ली थी। अच्छा। हाँ इंटेलिजेंट आदमी है क्या? मूल सब्जेक्ट था प्राथमिक उपचार, फर्स्ट एड। गुरुजी ने बताया बेटा गुरुजी ने बताया ऐसी सीटी बजती रहती कभी कभी। डॉक्टर साहब की भी सीटी यही बजी थी। मेरी तो सीटी भी यही बजी थी और घंटा भी यही बज गया था। बताया मुझे गुरुजी ने बेटा अगर किसी को सांप काट खाए तो जहां सांप ने काटा उससे 2 इंच ऊपर एक सूती कपड़ा लेके कस के बांध देना। अपने गांव में एक डोगरी को सांप काट खाया यहां। अब ताली बजानी तो सांप हटेगा नहीं, यहीं तक रहेगा वो। अपने 2 इंच ऊपर सूती कपड़ा लेके कस के बांध दिया। डायरेक्ट पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई, सांप जहरीला नहीं था। गुरुजी ने बताया कोई पानी में डूब रहा हो तो उसे बाहर निकालो, उसे लेटाओ, उसके पेट पे वजन डालो, उसका नाक बंद करो, उसके मुंह में से पानी निकलेगा तो बचेगा। हमारे राजसमंद झील में डूब रहा था, लोगों ने कहा निकालो निकालो। मैंने कहा रुक जाओ। बोले क्यों? मैंने कहा लंबा प्रोसीजर है। बोले क्या है? मैंने कहा बाहर निकालना पड़ेगा, उल्टा लेटाना पड़ेगा, नाक दबाना पड़ेगा, मुंह में से पानी निकलेगा तब बचेगा। अरे तो मेरे बाप निकाल तो सही। अरे मैंने कहा गधेड़ो पहले इसमें पानी भरने तो दो, निकाल के क्या करेंगे इसका? वो जिला शिक्षा अधिकारी ले गए मुझे स्कूल चेक करने। बोले इतना पढ़ लिया तू 8वीं 5 बार, चलो हमारे साथ। जाना पड़ता है विद्वानों को, मजबूरी है। विद्वानों को। हाँ। एक सरकारी स्कूल में चला गया, एकदम गाँवड़ा गाँव। अच्छा। जाते ही मैंने 7वीं क्लास के बच्चे से कहा, मैंने कहा बेटा 2 का पहाड़ा सुनाना। 2 का इसलिए कहा कि अपने को भी 2 तक ही आता था, पूर्ण रिस्क ले। वो छोरा खड़ा हो गया बेचारा गांव का, खाकी हाफ पैंट पकड़ के। बोलू? मैं कहा हाँ बोल बेटा। बोलू कहीं? मैं कहा बोल ना। जा बोलू? एक रेपट में लूंगा, बोल। नहीं आता। अरे मैंने कहा ठीक टाइम पास कर रहा है यार। 8वीं वाले से कहा, मैंने कहा 8वीं वाले बच्चे खड़ा और 2 का पहाड़ा सुनाना। वो इंटेलिजेंट था। वो खड़ा हो गया, बोले 2 आइटम दो, 2 दूनी टाल, 2 ट्याटे। क्योंकि बैठ जा बेटा तकलीफ हो रही है। दूसरे से कहा तू सुना। बोले 2 आइटम दो, 2 दूनी टाल, 2 ट्याटे। मैंने कहा तू इसका भाई लग रहा है बॉस। भाई साहब 26 के 26 छोरे तोतले। मैंने कहा हेड मार साहब को बुलाया। मैंने कहा मार साहब जल्दी आओ, पानी में खराबी है, टेक्निकल मिस्टेक, छोरे सब तोतले। हेड मार साहब बोले आहा। अरे ढंग ढंग की बजा ले एक बार ताली। बहुत अच्छा। क्या ठंड पड़ती थी साहब, बचपन के दिन याद दिला दिए। क्या सर्दी पड़ती थी और क्या हाफ ईयरली एग्जाम होते थे। हाँ। माँ जब चूल्हे पे रोटी बनाती तो उस राख से खेलते हुए बारखड़ी याद करते थे। आहा। ओ रजाई में बैठकर पहाड़े याद करते थे। वाह क्या जाड़ों के दिन थे। 2 से 10 तक पहाड़ों के दिन थे। वाह। वाह नहीं वैसा वो पहाड़े याद करने पड़ते थे। अच्छा। नहीं याद करो तो ऐसे कूटते थे, घर जाके भी नहीं कह सकते थे। घर वाले और कूटते। आज कूट के देखो, माँ बाप कूट दे मार साहब को। वाह क्या जाड़ों के दिन थे। अच्छा। 2 से 10 तक पहाड़ों के दिन थे। वाह। नहाते नहीं थे। ठंड में कौन नहाए? निलाए जाते थे। संडे टू संडे मम्मी ले जाती छत पे, गर्म पानी की तपेली और साथ में एक पत्थर रखती जिसके नीचे छेद होते थे, जिसको अंग्रेजी में भाटा कहते हैं। वो सब रगड़ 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 के लाल चट कर देती। फिर 2 थप्पड़ और रखती, आंख खोल, आंख खोल। अरे कहां से खोले, साबुन फंस रहा आंख में। मेरी माँ कोई भेदभाव नहीं करती। अच्छा। जिस साबुन से कपड़े धोती उसी से हमें धोती थी, और जिस धोने से वो कपड़े को धोती उसी धोने से हमें धोती थी।
मेरी माँ भेदभाव करती ही नहीं। बहुत अच्छा। आजकल तो सिस्टम चेंज हो गया सर। बच्चे स्कूल जा रहे तो मम्मी एक हाथ में पानी की बोतल पकड़ती है, एक हाथ में उसका 10 किलो का बैग, उस छोरे के यहाँ आई कार्ड लटका देती है, टाई और बांध देती है, उसके यहाँ रुमाल बांध देती है, छोरा यूं खाली हाथ राजा बाबू बन के जाता है। अपने जमाने में ये सिस्टम थोड़ी था। अपने तो 3 लाख की नहीं पड़े तब तक तो अपन घर से बाहर नहीं निकले, और पीछे मुड़ के और के ए मम्मी आज छुट्टी नहीं है। बेचारी पढ़ी लिखी नहीं थी, 2 लाख की और मिलकर रविवार को स्कूल भेज देती है। अच्छा, अपने रुमाल कौन बांधे? स्कूल की ड्रेस ही 15 अगस्त पे लेनी आती, पीटी में परेड करनी पड़ती थी, सफेद शर्ट खाकी हाफ पैंट। 15 अगस्त को राजा बाबू बन गए, 17 अगस्त को उसी सफेद शर्ट के नीचे के 2 बटन टूट जाते, फिर अपन उसके गांठ बांधते। 20 अगस्त तक वो कॉलर चबा चबा के आधी हो जाती है, क्या बात है। और 28 अगस्त तक दोनों बाहें काली हो जाती। वो काली क्यों होती? क्योंकि वो जय होती वो लटक जाती। अब रुमाल कहां बांधे पापा? अब अपने रुमाल की जरूरत थी भी नहीं। ये सब वही है, और ज्यादा ही जोश में तो वो साइकिल का पहिया, ये पिमड़िया तालाब से लेकर डैम तक साइकिल लेते थे हम साहब। वो साइकिल का पहिया, वो तार का स्टीयरिंग लेकर पूरे गांव को नापते थे, खूब दौड़ते थे, फिर भी ना हांपते थे। वाह। क्यों नहीं हांपते थे? क्योंकि हम पिज्जा बर्गर नहीं, माँ के हाथ की बनी हुई मक्की और बाजरे की रोटी। वाह। और माँ अपने आंचल के गांठ में चरवन्नी अठन्नी रखती थी परचूरन पैसे। बेचारी के पास पेटीएम एटीएम नहीं था, ऐसे लगता था सर जैसे उसकी आंचल की गांठ में कोई कुबेर का खजाना छुपा। क्या बात है। वाह। मेहमान आता तो वो पकड़ के देती, 10 रुपए जा गुलाब जामुन लिया। मैं यूं हाफ पैंट पकड़ के भाग के जाता। हाफ पैंट पकड़ना हमारी मजबूरी, पट्टा वट्टा बेल्ट नहीं था उस जमाने में। मेरी माँ गेहूं की बोरी में से सूतली निकालती, फिर उस हाफ पैंट के बांध देती, कूदते बोत जो सूतली पेट पे आ जाती। मेहमान को आसन बिछाकर बिठाते, एक थाली रखते, एक कटोरी रखते, एक कटोरी गुलाब जामुन की भी रखते। मेहमान के सामने कभी बैठे ही नहीं, नजर से नजर नहीं मिली, नजर पूरी की पूरी गुलाब जामुन पे रहती है। मेहमान जाता तो 5-6 बार पांव छूते हैं, ठेठ बस स्टैंड तक, फिर भी ध्यान नहीं पड़ता उसका, तो कुर्ता खींचते रे। भाई तालियां कम है, बहुत अच्छे। वाह। वो बहुत अच्छे। वो 2 रुपए निकालता भाई साहब, अच्छा। इतने में पापा बीच में आ जाता है, अरे इसकी क्या जरूरत है, छोरा बिगड़ जाएगा। हम पापा को यूं देखते हैं, यो गुलाब जामुन भी सब खाई गए मंगतो। वो साइकिल का पहिया, वो तार का स्टीयरिंग लेकर पूरे गांव को नापते थे, खूब दौड़ते थे, फिर भी ना हांपते थे। वो गिल्ली डंडे, वो कंचे, वो सितोलिया, वो घोड़ा बादाम छाई, पीछे देखे मार खाई, वो छू छू सरकती रेल, वो कबड्डी का खेल। ये पबजी वाले छोरे क्या जानेंगे यार, कैसे 7 पत्थर हम जमा कर रखते थे। क्या बात है। वाह, बहुत अच्छे। वाह वाह वाह। ये 99% ला रहे, 98। छोरे आजकल कितना टैलेंटेड है। मेरे पहले से 10वीं तक जोड़ो तो 98 नहीं बने। मेरे क्या, मेरे और इन सबके जोड़ो तो 98 नहीं बने, उससे ज्यादा ही बने। मतलब डिप्रेशन कहां से आवे? आज 90 ये छोरे डिप्रेशन के पेशेंट हो रहे हैं वहां जा जाके हैं। अपने तो गांव का 90 साल का डोकरा ने डिप्रेशन नहीं आवे। सुबह मोतियाबिंद का ऑपरेशन हो जाता तो सांझे फिर चबूतरी पे बैठ जा। कौन है? संक्रिया की लुगाई दिख रही है यार। ये माता बहने बैठी है, प्रणाम करना चाहता हूं आपको। बहुत धार्मिक है आप यार। रामद्वारा में आए इस फाक के महोत्सव में, आपसे ज्यादा धार्मिक मेरी खुद की लुगाई। अच्छा। कॉन्फिडेंस ही नहीं आती आपको। वाकई धार्मिक है भाई साहब। रोज नंगे पांव द्वारकाधीश के मंदिर जाती है। अच्छा। नंगे पांव, और आती जब नए नए सैंडल पहन के आती है। गांव का आदमी आई गया, छोरो कहो भाभी जी आज मंदिर गया कही। क्यों? बोले हमारी चप्पल नहीं मिल रही है यार। अरे मैं क्या बेवकूफ हो गई, जेंट्स चप्पल पहन के थोड़ी आती है। नहीं मैं घरों लेडीज पहनना आया तो नहीं आ रहा। गलती उसकी नहीं है। टीवी चैनल में आ रहा है 57 ज्योतिष उपाय बता रहे, कुंभ राशि की महिलाएं ध्यान दे। अच्छा। आज के दिन पूरे कुत्ते को खीर खिलाएगी तो उनके सौभाग्य में वृद्धि होगी,
और वो रहती है ऊपर टेकरी पे, नीचे देखे ढंग से सड़क नजर नहीं आए, कुत्ता कहाँ से आए, और वो भी भूरा। छोरा दिन भर मोबाइल में खेले, मैं दिन भर ऑफिस में काम करूं, मैं और मेरा बेटा ढंग से नहीं मिल रहा, कुत्ता कहां से मिले, और वो भी भूरा। लेकिन वह धार्मिक पत्नी खीर बनाती है, हाँ। और शाम को थक कर जब मैं घर आता हूं, बहुत अच्छा। आप गलत सोच रहे हो, वैसे आप ठीक ही सोच रहे हो यार, गलती उसकी नहीं है, हैं? सही कह रहा हूं मैं। वो फकीराना अंदाज की मस्त बोलिया, 25 पैसे की 5 नारंगी की गोलियां, वो एक एक पैसा कर गुल्लक में जोड़ना, वाह। जन्मदिन आने पर गुल्लक को फोड़ना, और पापा की फटी शर्ट देकर कहना बापू मारो जन्मदिन है, अपने लिए नई बुशर्ट लेकर आना। वाह। अरे सर पहली बार, सच कह रहा हूं मैं, पहली बार जब छोरी देखने गया था, पापा ने नहीं भेजा, बोले अपने यहाँ छोरियां देखने का रिवाज नहीं है। पहले था क्या? नहीं था, फिर भी करनी पड़ी। बोले नहीं है तो भी, मैंने कहा देखूंगा। बोले नहीं मान रहा, बोले नहीं मान रहा हूं, जा किसी मजबूर आदमी को साथ में ले जा, जिसे लड़कियां देखने का बहुत शौक। अपने बड़े भाई साहब को ले गया, दोनों बैठे, लड़की सामने आई, प्लास्टिक की ट्रे में गिलास विलास रख के, 1 घंटे तक नी वाह बोली, नी मैं। भाई साहब ने कहा जल्दी कर, लास्ट बस निकलेगी। 1 घंटे बाद मैंने कोशिश की, मैंने कहा बहन जी आपके कतरा भाई बहन है? बोले काले तक 2 ही सा, आज 3 वे गया है। शादी कैंसिल। पहले बारात जाती 2-2 दिन तक बारात रुकती थी भाई साहब, आज बारात दोपहर में आती है, रात शाम को वापस चली आती है, पता ही लगता है शादी करने गए कि डाक डालने गए। मैं वो जैसे ही बाराती बेचारा वो सज धज के वो जाता है, बफे सिस्टम में प्लेट लेता है, इतने में दुल्ले का काका आ जाता है, जल्दी करो 1 बस जा रही है। अरे पर खावा तो यार, तुम भाई बंद खाने आते हो बस यार। अरे पर, अरे यार ठीक है दोनों मुठिया भरी काकड़ी की रखी जेब में, चलो। रात को 2 बजे लुगाई ने कहा बारात आ गई। बोले हाँ, बारातिया ने कही दी दो, ले या काकड़ी तुम्हें खान में ही खाऊं। 2 दिन बारात रुकती थी, मेरी विदाई हो रही है आखा तीज पे, गर्मी पड़ रही, तावड़ा की लाए, काला कोट काला पैंट, अच्छा, नीचे स्पोर्ट शूज, लाल मोजे, माथे पे ये मोटा साफा, टाई बांधनी नहीं आती थी। आदरणीय भाई साहब को बुलाया, मंजर भोपाली जी को, इन्होंने 1 घंटे तक कोशिश करी टाई के साथ, फिर बोले सुनील ये टाई तेरे गले की साइज की नहीं है। मैं समझ गया इनको भी नहीं आती है। मैंने अमन को बुलाया, इसने 1 घंटे तक कोशिश कर वो भैंस के खूटे की नहीं बांधते गांठ, वो गांठ बांध के चला गया। 3 दिन तक ड्रेस चेंज होती रही, टाई लटकी की लटकी रही। कुर्ते पैजामे तक में टाई लटकी रही, कुर्ते पजामे में, लुंगी तक में टाई लटकी थी भाई साहब। और वो कपड़ा पकड़ा दिया, और जब कुछ नहीं था तब भी टाई लटकी रही। बहुत कपड़ा पकड़ा दिया हाथ में, वो गठजोड़ा पकड़ा था कि नहीं अपने? अरे बोलो हाँ। उसका दूसरा सिरा दुल्हन के पल्लू के बांध दिया। सुनना बहन जी, उस बापड़े ने इतना लंबा घूंघट निकाल रखा, अब हमारी विदाई हो रही है, लुगाई गीत गा रही है, मैं धीरे धीरे चल रहा हूँ, दिन में 1:30 बजे, अच्छा। और वो रो रही धीरे धीरे जोर जोर से, मम्मी मम्मी नहीं जाऊं, मम्मी नहीं जाऊं, और चल रही है। अरे नहीं जा तो रुक जाएगा। मम्मी भी लपक के आई, रो मत बेटा, काले पाछो लावांगा, कल वापस लाएंगे बेटा, रो मत। और मैंने कहा गुरु इसको कल वापस ले जा रहे हैं, इसका चक्कर में पूरा गांव ने जिमे चुकिया वहां। और मेवाड़ वाला एक स्पिन बॉल डाल रहा हूं, संभाल लेना। मैंने कहा इसको कल वापस ले जा रहे हैं, आज तो बेरू जुगो राती जुगो। तालियां ढंढान बजा दो। हे पापा नहीं जाऊं, हे पापा नहीं जाऊं। पापा आया, बोले रो मत, काले पाची लाऊं। और मैंने कहा गुरु इसके पापा ही कह रहे हैं। मेरे पापा कहाँ हैं? हमारा पापा कटे। बोले बस में सामान चढ़ी रहा डाई चको। मैं कहा पापा वो सामान छोड़ो, ये संभाल। इतने में छोटा साला आया। अच्छा, मेरी नजर ऊपर गई तो मोहल्ले का सब छोरा छाती कूट कूट कर रो रहा है, जा रही है यार,
बहुत अच्छे। और मैंने कि गुरु इसकी टीआरपी मेरे से ज्यादा है। छोटा सा लाया जियासा, मैं क्या हो, ये अलग बात है कि मैं खुद अपनी बहन के घर पे वहां जाते। जियासा, मैंने कहा 2-3 एफआईआर लगी हुई, ध्यान रखना। बड़ा वाला आया कंवर साहब, मैंने कहा जी के कुछ नहीं होना चाहिए। मैंने कहा तो बच्चे इन्हें की बटे पताशा वाट वाले जी ना की। सर मैं भी चाहता हूं कि मेरा गांव भी शहर बने, उसके लिए सारी तैयारी की है। भारतीयता को छोड़कर पश्चिम से यारी की है, कोई डिप्रेशन नहीं आ सकता साहब अपने यहाँ। भारतीयता को छोड़ पश्चिम से यारी की है, हमने अपने आप को शहरी सभ्यता में डाला है। और कल बिना किसी घटना के कैंडल मार्च भी निकाला है। महानगरों में कोई घटना घट जाती है, लोग मोमबत्ती लेकर सड़कों पर निकल आते हैं। याद है शहीद भगत सिंह सुखदेव राजगुरु जी उस दिन असेंबली में बॉम्ब की जगह मोमबत्ती लेकर गए होते तो आप और हम आज भी गुलामी की रोटियां खा रहे होते। क्या बात है। हमारी नई पीढ़ी मक्की बाजरा छोड़ पिज्जा बर्गर खा रही है, हमारी महिलाएं भी बिना घूंघट लजा रही है। और शहरी बनने के लिए हम भाइयों ने खानदानी खेत बांट लिए हैं। हाय हाय वाह। जहां फसलें काटनी थी वहां प्लॉट काट दिए। बहुत अच्छे। वह पुराने 4 भुजा नाथ का मंदिर सुना सुना है, चौराहे पर खड़ा दारू का ठेका आजकल दिन दुना रात चौगुना है। हम भी हमारा कचरा पड़ोसी के बाहर डालने लगे हैं, स्वच्छता अभियान। और आप ही लोगों की तरह साहेब गाय भैंस बकरे छोड़ कुत्ता पालने लगे हैं। बहुत अच्छे वाह। जो कल तक सड़कों पर जूठन खाता था उसे घर ले आए, जो घर की पहली रोटी खाती थी गाय उसे सड़कों पर छोड़ाए। जिसे हम दुत्कारते थे उसे आज पुचकारते हैं, और जिसे पुचकारते थे उसे दुत्कारते हैं, चाहे वो गाय हो या माँ बाप। बहुत अच्छे सुनील, बहुत अच्छे। सुनकर मंत्री जी बोले ठीक है तुम्हारे गांव को शहर बनाते हैं, पर जाओ उस पनगट के मीठे कुएं को बांटो। वह बरगद का पेड़ जिसकी डाले बाहें बनकर तुम्हें सावन का झूला झुलाती है उसे काटो, फिर आना मेरे पास। तभी जाने लगा। एक बूढ़े बाबा ने कहा आप हंस रहे हो सर, ये बड़े लोग हंस रहे हैं, अच्छा लग रहा है। कौन आदमी कितना अमीर है ये उसके बंगले से, उसकी गाड़ी से, दौलत से पता नहीं लगता। जिस घर में अगर बुजुर्ग लोग हंसते हुए मिल जाए उस घर से अमीर घर कोई हो नहीं सकता। बहुत। तभी बाबा ने कहा अंतिम 6 पंक्तियां शाहपुरा वालों मुझे विदा करना। बहुत बार ताली मांगी लेकिन एक ताली मत बजाना, लेकिन अंतिम पंक्ति ठक से कहीं छू जाए तो मुझे विदा करना। कैसे विदा करते हो अपने बेटे को देखना चाहता हूं। बड़ा सीधा, बड़ा सच्चा है, इस शहर से आज भी तेरा गांव अच्छा है। बहुत अच्छे। रोकना तालियां रोकना, इस शहर से आज भी तेरा गांव अच्छा है। क्यों अमृत जैसी जिंदगी में जहर मिलाना चाहता है। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर आदरणीय मोदी जी, आई एम नॉट अगेंस्ट डेवलपमेंट, मैं विकास के खिलाफ नहीं हूं, कैमरे के सामने कह रहा हूं सर। आप कीजिए विकास, बनाइए 100 स्मार्ट सिटी, बट वी डोंट वांट 100 स्मार्ट सिटीज। हमें नहीं चाहिए सर, देना हो तो हमें 100 स्मार्ट गांव दे दीजिए साहब। क्या बात है, बहुत अच्छे। बहुत क्योंकि मेरा गांव किसी शहर को नहीं तरसे, शहर तरसे तो मेरे गांव आने को तरसे। क्या बात, बहुत अच्छा। ये सारी तालियां अंतिम पंक्तियों की तालियों में नहीं मानी जाएगी। लीजिए मुझे विदा करना। क्यों अमृत जैसी जिंदगी में जहर मिलाना चाहता है। गांव को गांव रहने दे, क्यों शहर बनाना चाहता है। क्योंकि गांव में रहेगा मैं आपकी तमाम तालियां लेकर अपने द्वारकाधीश के मंगला में उसका अभिषेक करना चाहता हूं। देखता हूं आप मुझे किसे विदा करते हैं। क्योंकि गांव में रहेगा तो पिता के नाम से जाना जाएगा। बहुत अच्छे। और शहर में आया मकान नंबर से पहचाना जाएगा। और शहर में बहुत अच्छे, वाह क्या बात है, वाह। एक बार जोरदार तालियां हाथ उठाकर सुनील के लिए, क्या बात है, वाह वाह। गांव में रहेगा तो पिता के नाम से पहचाना जाएगा, और शहर में रहेगा तो मकान नंबर से जाना जाएगा। खलील